अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। भाई आज सुबह-सुबह मैं निकल चुका था अपना कटल फार्म और भाई वहाँ जाते ही मेरे को सरप्राइज़ मिल गया। भाई वहाँ पर इतने खूबसूरत जानवर थे और भाई हमारे जानवर की अनलोडिंग हो गई थी, ये मेरे को सरप्राइज़ मिला। और आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं माशाल्लाह कितने खूबसूरत जानवर हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर बताइएगा जानवर कैसे थे और भाई आप लोग यहाँ पर आएँगे तो मैं आप लोगों को कम से कम रेट में जानवर परचेज़ करके दूँगा। आप लोग यहाँ आएँ, विज़िट करें। मिलते हैं न्यू व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम।